आपको चेन सफा पहले करके बाद में चेन टाइट कीजिएगा। देखिए हम पहले चेन सफा कर ले रहा है था गाइस। आपको चेन टाइट करने से, आवाज ज्यादा करने से इस कवर खोल के आपको चेन टाइट करने के लिए कवर पहले खोल लीजिए। खोल के जो छोटा स्पॉकेट है उसको ग्रीसिंग करना है कीजिए। आपको चेन जो है लास्टिंग ज्यादा करेगा, चेन में साउंड नहीं आएगा। कैसे लगाना है, ये थोड़ा ग्रीस लगा दिया, ग्रुप मिला के उसको बैठाना है। इसके बाद आपको हम सब खराब कर रहे हैं हम लोग। गाइस इसमें आपको गेयर ऑयल मारने से जो चेन है लास्टिंग ज्यादा करेगा। तो आप लोग गेयर ऑयल मारिए, मोबिल बहुत मारिए इसमें। देखिए हम गेयर ऑयल जो मार रहा था, ये गेयर ऑयल मारने के बाद गाइस वो चेन जो स्मूथ रहेगा। आपको चेन टाइट करने से पहले आपको गेयर ऑयल मारना है इसमें। आप चेन टाइट में पहले सफा कीजिए, उसके बाद गेयर ऑयल मार दीजिए। मार के इसके बाद आपको चेन टाइट करना है। ये इसमें चेन जो है सफा कर दिया, इसके बाद गेयर ऑयल जो मार दिया।